अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम है साद और आप देख रहे हैं साद व्लॉग। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं फिर अपने गांव का खूबसूरत मौसम दिखा रहा हूं। ये देख सकते हैं आप, बारिश भी लगी हुई है, कितने तेज़ आसमान पे काले बादल छाए हुए हैं, देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड, इतना हसीन मौसम है हमारे गांव का। हफ्ते में तकरीबन एक बार ज़रूर यहाँ पर बारिश होती है और ये मौसम सावन का है, जैसा कि आप जानते हैं। ये देखें, बारिश लगी हुई है, बहुत मुझे सर्दी लग रही है फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं आप, बहुत तेज़ बारिश लग रही है फ्रेंड। देखें, चारों तरफ खूबसूरत समा है, देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, कितना हसीन मौसम है। बारिश की भी बहुत तेज़ी से बारिश आ रही है, वो देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी तेज़ी से बारिश नीचे आ रही है फ्रेंड। तो फ्रेंड, मैं अभी इस वक्त साइड पे खड़ा हूँ, इसलिए मुझे बारिश कम पड़ रही है मेरे ऊपर। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप, कितनी तेज़ कैमरा मैंने इधर लगाई, ये देख सकते हैं आप। इस वक्त मैं अभी अपने घर के छत में खड़ा हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड, बहुत ही तेज़ बारिश है, ये देख सकते हैं आप। ये देखें फ्रेंड्स, ये बहुत ही हसीन मौसम है फ्रेंड हमारे गांव का। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और वीडियो को एंड तक भी ज़रूर। तो फ्रेंड, जैसा कि आपने देखा, बारिश कितनी तेज़ थी, बहुत ही तूफानी बारिश थी। हमारा माइक और कैमरा ख़राब हो गए थे, उनमें पानी चला गया था। आज मैंने नया माइक और कैमरा लाया है। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही मज़े की वीडियो आप तक पहुंचा सकें। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दें, शुक्रिया।